तो दोस्तों एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टिप्स एंड ट्रिक लेके आया हूँ दोस्तों, जिसको आप जान लीजिए दोस्तों। अगर आपका फ़ोन का स्पीकर खराब हो जाता है या काम नहीं कर रहा कुछ देर के लिए, तो आप पता कर सकते हैं दोस्तों। इसलिए सिंपली आपको प्ले स्टोर पे जाना है और आपको सर्च करना है ये साउंड क्लीनर। दोस्तों आपको साउंड क्लीनर ऐप को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली देखिए यहाँ लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद इसको हम कट करते हैं। फिर ऐड खत्म होने के बाद हम इसको कट कर लिए। कट करने के बाद दोस्तों सिंपली से आपको यहाँ देख सकते हैं क्लीन स्पीकर का ऑप्शन दे रहा है दोस्तों। अगर आपका स्पीकर सही होगा तो यहाँ पे आपका फ़ोन वाइब्रेट और साउंड करने लगेगा, जैसे आपको पता चल जाएगा नहीं आपका स्पीकर सही है दोस्तों। ऐसे इंटरेस्टिंग ट्रिक पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों।